वेलकम टू अनस लर्निंग यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, RVUNL का इंफॉर्मेशन असिस्टेंस का एग्ज़ाम जिस किसी स्टूडेंट ने दिया था उसका रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर हो चुका है। उसका रिज़ल्ट डिक्लेयर हो चुका है 1 अक्टूबर को। और अगर आपने दिया है तो आप जाके चेक कर सकते हैं अपना स्कोर कार्ड कि आपके कितने स्कोर आए हैं, क्या इसकी कट ऑफ रही है। और सेकंड फेज़ के लिए जो है टाइपिंग टेस्ट आपको कब देने के लिए जाना है, तो सारी चीज़ें जो हैं, सारी बातें आप चेक कर सकते हैं RVNL की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे उन्होंने 1 अक्टूबर को ही सारी चीज़ें अनाउंस कर दी, डिक्लेयर कर दिया है। तो चलिए फटाफट से हम लोग भी चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे RVNL की राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे हम देख सकते हैं कि इंडिविजुअल स्कोर कार्ड, एक-एक स्टूडेंट्स का स्कोर कार्ड जिसका सिलेक्शन हुआ है सेकंड फेज़ के लिए और जिसका नहीं हुआ है, तो आपके स्कोर कार्ड भी वहाँ पे दिख जाएँगे और कट ऑफ कितनी गई है वो भी आपको वहाँ पे पता चल जाएगी। और टाइपिंग टेस्ट के बारे में भी हम देख लेते हैं कि टाइपिंग टेस्ट जो है वो किस तरीके से होगा और कब होने वाला है, उसकी इन्फॉर्मेशन हमें किस प्रकार से मिलेगी, तो सारी बातें हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट जो होगा दोनों माध्यम में होगा, हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी होगा। 15-15 मिनट का यहाँ पे आपको टाइम दिया जाएगा, 15 मिनट्स का इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। और जो ये टाइपिंग टेस्ट है वो सिर्फ एक क्वालिफिकेशन स्पीड टेस्ट होगा, क्वालिफाइंग स्पीड टेस्ट, जहाँ पर टोटल स्कोर का कोई उसमें लफड़ा नहीं है कि जिन लोगों ने फर्स्ट फेज में जितना मार्क्स प्राप्त हुए हैं वही उसकी असली कट ऑफ रहेगी। बस यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट में क्या करना है, आपको क्वालिफाई होना है। क्या होना है? क्वालिफाइंग नेचर का है ये टाइपिंग टेस्ट। तो आपको अच्छे से तैयारी करके जाना है, हिंदी इंग्लिश दोनों ही सब्जेक्ट में, ताकि आप यहाँ पे क्वालिफाई हो जाएं और आपका जो है सिलेक्शन पक्का हो जाए। क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट द्वारा टोटल वैकेंसी की 3 गुना, टोटल वैकेंसी की 3 गुना जो है, 3 गुना लोगों को सेकंड फेज के लिए सेलेक्ट किया गया है। तो लगभग 2 गुना जो लोग हैं वो तो वैसे ही बाहर होने हैं टाइपिंग टेस्ट में। तो आप अपनी जो तैयारी है, अभी आपके पास समय भी है कुछ टाइम का, मिनिमम 15 से 10 दिन से 15 दिन या 20 दिन का आपको समय मिल सकता है टाइपिंग के लिए। तो फटाफट से आप तैयारी स्टार्ट कर लीजिए। तो चलते हैं अभी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे अपन स्कोर कार्ड कैसे डाउनलोड करना है और उसका रिजल्ट कैसे चेक करना है वो हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप गूगल पे जाइए, वहाँ पे RVNL टाइप कीजिए। गूगल पे जाके RVNL टाइप कीजिए तो नीचे आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, जिससे लिखा है यहाँ पे कि राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम, इसका ये वेबसाइट है http://energy.rajasthan.gov.in। तो यहाँ पे आप जाके क्लिक करेंगे, तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा इस प्रकार से, जहाँ पे हमारे मान्यवर श्री अशोक गहलोत जी जो CM है उनकी फ़ोटो आपको दिख जाएगी। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पे आपको क्लियरली मेंशन किया हुआ देखिए, न्यू करके बॉक्स है एक, रिजल्ट ऑफ असिस्टेंट इंजीनियर, पर्सनल ऑफिसर, अकाउंटेंट ऑफिसर, जूनियर इंजीनियर C&I, फायर एंड सेफ्टी, सिविल, जूनियर केमिस्ट, इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट। यहाँ पे ये लिखा हुआ है इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट। तो हमको मतलब इसी लिंक पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे फिर एक नेक्स्ट विंडो ओपन होगी। तो यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे एक टेबल आपको मिलेगी। तो इस टेबल में क्लियरली मेंशन किया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा टेबल कि डिटेल ऑफ एडवर्टाइजमेंट ऑफ फॉर द पोस्ट ऑफ इंफॉर्मेटिक असिस्टेंस। तो हमको वो डिटेल नहीं जानी है क्योंकि वो तो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, एग्जाम भी हम दे चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए आप, रिजल्ट लिंक फेस 1 और लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स शॉर्ट लिस्टेड फॉर द फेज 2। अगर आपको लिस्ट देखनी है कि आपका नाम उसमें है कि नहीं है तो आप यहाँ पे क्लिक करें, इस जगह क्लिक करें। और अगर आपको रिजल्ट देखना है कि मेरा कितना मार्क्स आया है, इंडिविजुअल स्कोर कितने आए हैं, पार्ट 1 में कितना आया, पार्ट 2 में कितने आए हैं, कट ऑफ कितनी गई है, तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको देखना, चलिए हम पहले देख लेते हैं कि कैंडिडेट की लिस्ट क्या है। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया, तो हमने इसकी PDF अपन ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे पूरी लिस्ट हमारे पास में आ जाएगी।
तो देखिए ये लिस्ट हमने ओपन कर दी है, जहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स प्रोविजनली एडमिटेड इन द फेज 2 फॉर द पोस्ट ऑफ इंफॉर्मेटिक असिस्टेंस। इसमें टीएसपी और नॉन टीएसपी दोनों का दिया गया है, ठीक है। और ये रिजल्ट कब हुआ? 1 अक्टूबर को ही डिक्लेयर कर दिया गया था, ऑफिशियल वेबसाइट पे इसको पोस्ट कर दिया गया था। तो यहाँ पे टोटल जो कैंडिडेट्स हैं उनके रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन, नेम ऑफ कैंडिडेट एंड फादर्स नेम आप चेक कर सकते हैं कि आपका इसमें नाम है कि नहीं है। तो यहाँ पे अपन देख लेते हैं कि टोटल कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है फेज़ 2 के लिए। तो यहाँ पे हुआ है 165, 165 लोगों को यहाँ पे फेज़ 2 के लिए सेलेक्ट किया गया है, जहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होगा, ठीक है। टोटल वैकेंसी इसमें थी 46, तो लगभग 3 गुना से ज़्यादा लोगों को यहाँ पर सिलेक्ट किया गया है। तो चलिए देखते हैं आगे। तो अभी वापस हम लोग आ गए हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आरबीएनएल की। तो पहले हमने देखा था लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स, अब हम देखेंगे लिंक कि मेरा स्कोर कार्ड कितना आया है, मेरा स्कोर कितना है, इंडिविजुअल स्कोर की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कि मेरा स्कोर कितना है और कट ऑफ कितनी गई है। तो यहाँ से दोनों से चीज़ें हमें यहाँ से पता चल जाएगी। तो यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट विंडो ओपन होगी। तो इस प्रकार की एक विंडो ओपन होगी जहाँ पे हम देख सकते हैं कि वहाँ पे लॉगिन क्रेडेंशियल्स हमसे मांगे गए हैं। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे रोल नंबर जो हमारा है वो यहाँ पे लिख देना है। सेकंड चीज़ हमको लिख देनी है यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ या पासवर्ड। तो अगर पासवर्ड याद है तो ठीक है, अदरवाइज डेट ऑफ बर्थ हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ या पासवर्ड दोनों में से कुछ भी चीज़ यहाँ पे लिखी जा सकती है। तो आपको यहाँ पे एंट्री कर देनी है। देन उसके बाद में आपको जो थर्ड कॉलम है लॉगिन वाला, तो लॉगिन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही लॉगिन क्लिक करेंगे तो पूरी आपकी रिपोर्ट कार्ड, स्कोर कार्ड वहाँ पे आ जाएगा। आप उसको डाउनलोड कर लें। उसमें आपके फर्स्ट पार्ट 1 में कितना आया है, पार्ट 2 में कितना आया है, टोटल स्कोर वहाँ पे दिया गया होगा और कैटेगरी वाइज जो है वहाँ पे कट ऑफ भी दी गई होगी, कितनी कट ऑफ वहाँ पे गई हुई है। ठीक है दोस्तों, तो थैंक यू, बाय बाय। मिलते हैं अगले ऐसे ही वीडियो के साथ में। और जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है उनको बहुत बहुत बधाई हो। अच्छे से आप फेज़ 2 की तैयारी करें और उसको क्लियर करें। थैंक यू।